কিছু সময়ৰ পাছতেই দুদিনীয়া ভ্ৰমণসূচীৰে সংযুক্ত আৰব আমিৰ শ্বাহী অভিমুখে উৰা মাৰিব দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে। এই ভ্ৰমণকালত প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীয়ে আবুধাবিত উদ্বোধন কৰিব প্ৰথমটো হিন্দু মন্দিৰ। এই ভ্ৰমণকালত প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীয়ে UAEৰ ৰাষ্ট্ৰপতি শ্বেখ মহম্মদ বিন জায়েদ আল নাহানৰ সৈতে দ্বিপাক্ষিক বৈঠকত মিলিত হ'ব। দুয়োখন দেশৰ মাজত কূটনৈতিক সম্পৰ্ক সুদৃঢ় কৰাত গুৰুত্ব আৰোপ কৰা হ'ব। এই বৈঠকত আঞ্চলিক আৰু আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় কেতবোৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় সন্দৰ্ভতো দুই ৰাষ্ট্ৰপ্ৰধানে আলোচনাত মিলিত হ'ব। এই বৈঠকৰ পিছতে প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে আৰবৰ উপৰাষ্ট্ৰপতি আৰু প্ৰতিৰক্ষা মন্ত্ৰীৰ সৈতেও বৈঠকত মিলিত হ'ব। ইয়াৰ পিছত কাৰ্যসূচী মৰ্মে ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে ডুবাইত অনুষ্ঠিত হ'বলগীয়া ৱৰ্ল্ড গভৰ্ণমেণ্ট ছামিট 2024ত সন্মানীয় অতিথিৰূপে অংশগ্ৰহণ কৰিব। উল্লেখযোগ্য যে প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীৰ হ'ব এইটো সপ্তমবাৰৰ আৰব ভ্ৰমণ। আৰু কেইটামান মুহূৰ্তৰ পাছতে দুদিনীয়া ভ্ৰমণসূচীৰে UAE অভিমুখে উৰা মাৰিব দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী। আমি জনাইছোঁ এই ভ্ৰমণসূচীত কেইবাটাও কাৰ্যসূচীতে অংশগ্ৰহণ কৰিব। অন্যতম এটা কাৰ্যসূচী হৈছে আবুধাবিত মোদীয়ে প্ৰথমটো হিন্দু মন্দিৰ উদ্বোধন কৰিব। এই ভ্ৰমণকালত প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীয়ে ইউনাইটেড আৰব এমিৰেটছৰ ৰাষ্ট্ৰপতি শ্বেখ মহম্মদ বিন জায়েদ আল নাহানৰ সৈতে দ্বিপাক্ষিক বৈঠকত মিলিত হ'ব। দুয়োখন দেশৰ মাজত কূটনৈতিক সম্পৰ্ক সুদৃঢ় কৰাত গুৰুত্ব আৰোপ কৰা হ'ব। এই বৈঠকত আঞ্চলিক আৰু আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় কেতবোৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় সন্দৰ্ভতো দুই ৰাষ্ট্ৰপ্ৰধানে আলোচনাত মিলিত হ'ব। এই বৈঠকৰ পিছতে প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে আৰবৰ উপৰাষ্ট্ৰপতি আৰু প্ৰতিৰক্ষা মন্ত্ৰীৰ সৈতেও বৈঠকত মিলিত হ'ব। ইয়াৰ পিছৰ কাৰ্যসূচী মৰ্মে ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে ডুবাইত অনুষ্ঠিত হ'বলগীয়া ৱৰ্ল্ড গভৰ্ণমেণ্ট ছামিট 2024ত সন্মানীয় অতিথিৰূপে অংশগ্ৰহণ কৰিব। উল্লেখযোগ্য যে প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীৰ হ'ব এয়া সপ্তমবাৰৰ আৰব ভ্ৰমণ। দুদিনীয়া ভ্ৰমণসূচীত আবুধাবিত প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে মুকলি কৰিব প্ৰথমটো হিন্দু মন্দিৰ। আবুধাবিত 27 একৰ ভূমিত নিৰ্মাণ কৰা হৈছে বাপছ মন্দিৰ। মুকলিৰ পূৰ্বে সজাই পৰাই তোলা হৈছে আবুধাবিৰ প্ৰথমটো হিন্দু মন্দিৰ। আবুধাবিত হিন্দু মন্দিৰ নিৰ্মাণৰ বাবে 27 একৰ ভূমিত দান কৰিছিল ইউনাইটেড আৰব এমিৰেটছৰ নেতৃত্বই। আৰু এই হিন্দু মন্দিৰ সন্দৰ্ভত বহুজনে মনোভাৱ ব্যক্ত কৰিছে। বলিউডৰ জনপ্ৰিয় কণ্ঠশিল্পী সোনু নিগমে মনোভাৱ ব্যক্ত কৰিছে এই হিন্দু মন্দিৰ সন্দৰ্ভত। আগবঢ়াম তেওঁৰ মন্তব্য। এইটো মন্দিৰ বহুত ইছকা স্থান মই তো অৰ ভি কহুঙ্গা ক্যোঁকি ইয়ে এক সৰ্বধৰ্ম সমাগম কা এক বন চুকা হে আৰু ইয়ে ইতনা অদ্বিতীয় হে। इसके सामने कुछ शब्द कहने के लिए है भी नहीं। हमारा सौभाग्य अच्छा है कि हम यहाँ पर इसके दर्शन अभी कर पाए हैं। सारी दुनिया इसको करने वाली है दर्शन परसों के बाद में। प्रधानमंत्री भी आ रहे हैं। जी हाँ, बहुत बहुत खुशी की बात है। प्रधानमंत्री की सद्भावना से, उनकी जो गुडविल है, उसकी वजह से सब यहाँ पर हो पा रहा है। बहुत खुशी की बात है। আৰু মোদীয়ে উদ্বোধন কৰিবলগীয়া আবুধাবিৰ প্ৰথমটো হিন্দু মন্দিৰৰ পৰা আমি আগবঢ়াম আমাৰ সাংবাদিক অমন চোপ্ৰাৰ এক বিশেষ ৰিপৰ্ট। অবিশ্বসনীয়, अकल्पनीय, अद्वितीय। मैं फ्रेम से हट जाऊंगा क्योंकि आप न्यूज 18 इंडिया पर पहली बार संभवतः दर्शन करने जा रहे हैं। ये वो अबू धाबी का मंदिर है जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री 14 फरवरी को करने जा रहे हैं। आपसे कुछ दिनों बाद, कुछ घंटों बाद ये वो भव्य मंदिर है। इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो आपको 7 शिखर नजर आएंगे। आप गिनिए, आप गिनिए। ये एक्सक्लूसिव है जिसमें आप देख पाए 7 शिखर हैं। 7 शिखर का मतलब आप समझिए, इसमें भगवान राम का मंदिर होगा, इसमें महादेव का मंदिर होगा, इसमें कृष्ण राधा जी का मंदिर होगा, भगवान अयप्पा का मंदिर होगा, भगवान जगन्नाथ, तिरुपति बालाजी और श्री अक्षर पुरुषोत्तम महाराज। मतलब इसमें जो बताया गया है कि जो सनातन सूत्र में पूरा देश बंधा है, उसमें उत्तर से पूरब और पश्चिम से दक्षिण तक, इसमें भगवान अयप्पा का भी मंदिर है पीछे जो आप देख रहे हैं। ये वो अबू धाबी का मंदिर है। और मैं एक बार, ये जो पूरा आप जो मार्ग देख रहे हैं, ये मार्ग जो है वो ऊपर की तरफ जाता है। इसमें मैं कहूंगा कैमरामैन प्रदीप को अगर, क्योंकि ये तस्वीरें अभी संभवतः पहली बार आप देख रहे होंगे किसी न्यूज चैनल पर, जो यहां पर जो मुझे जानकारी दी है, ये जो पूरा मार्ग है। अच्छा, कैमरामैन प्रदीप को कहूंगा अगर उस तरफ हम दिखाएं, पीछे की तरफ, ये इसको डिवाइन आई कहा जा रहा है। डिवाइन आई,
आप क्या नाम है आपका? बीएपीएस बैप्स है? हाँ, मेरा नाम कीर्तन सिंह जाडेजा है। अच्छा कीर्तन जी, बताइए ये बैप्स आई जो है इसका क्या मतलब है और ये इसका औचित्य और इसकी प्रासंगिकता क्या है? बेसिकली वी आर सेलिब्रेटिंग द फेस्टिवल ऑफ हारमनी। ये एक संवादिता का उत्सव है, इसलिए यहाँ पे जो आप सामने देख रहे हैं वो है वहां से तीन नदियां बहती है, गंगा, यमुना और सरस्वती, और वो मंदिर के साथ ही जाती है। ये जो बीच में है वो है द डिवाइन आई। उसका मतलब यह है कि जब आप इस आई के उस पार जाओगे और वहां से देखोगे तब आपको मंदिर दिखाई देगा। आइए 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 दिखाएंगे, आइए आपको दिखाएंगे जो बताया जा रहा है। एक मिनट रुकिए प्रदीप, ये देखिए गंगा, यमुना और सरस्वती। मंदिर में जब आप एंट्री लेंगे यहां पर, इसमें गंगा जी हैं, सरस्वती हैं और यमुना जी हैं, और यही गंगा और यमुना बताया गया कि ये पानी विशेष तौर पर लाया गया वहां से। जी हाँ, ये पानी वहीं से ही लाया गया है और फिर यहाँ पे मिश्रित किया गया है। ये पानी यहाँ पर मिश्रित किया गया, देखिए मैं एंट्री आपको दिखा रहा हूं। इसके बाद ये डिवाइन आई, ये जिसका जिक्र किया जा रहा है, इस आई के मतलब इस आंख से आप देखेंगे तो भव्य मंदिर, कैमरामैन प्रदीप आपको दिखाएंगे, इसका क्या मकसद है? दिस इज अ डिवाइन आई, यहां से आप देखोगे तो आपको हारमनी यानी कि संवादिता की भावना से पूरा मंदिर दिखाई पड़ेगा, यही उसका मकसद है जी। और इसमें सात शिखर है मंदिर में? जी हाँ, इस मंदिर में सात शिखर है, जिसमें मध्य खंड में श्री अक्षर पुरुषोत्तम महाराज है, एक खंड में राधा कृष्ण जी है, एक खंड में शिव परिवार है, एक खंड में राम परिवार है, और साथ ही साथ जगन्नाथ जी भी है, अयप्पा जी है। ऐसे हमारे जो सात है अवतार है जो हमारे उनको स्थापित आने वाले दिनों में यहाँ पे किया जाएगा। अच्छा एक और चीज देखिए जिसका बार बार जिक्र किया जा रहा है कि सामाजिक सद्भाव और सामाजिक समरसता का सबसे बड़ा प्रतीक, बिल्कुल ये पीछे अगर आप देखेंगे, कैमरामैन प्रदीप को कहूंगा एक बार फिर से दिखाए, ये लग रहा है जैसे अयोध्या में आ गए, मतलब लग ही नहीं रहा कि आप अबूधाबी में हैं, आप किसी मुस्लिम देश में हैं, आपको लगेगा जैसे आप अयोध्या में आ गए, अयोध्या जैसी एकदम फील यहाँ पर। अच्छा ये घंटियां लगाई गई हैं, बताया गया 96 घंटियां हैं यहाँ पर, 96 96 घंटियां और गौमुख लगाए गए दोनों तरफ अगर आप देखेंगे। खबरों धरा अब्याहत रखीम, समय से एक वाणिज्यिक বিরতি।